हम इस सीजन में मूली का सेवन रोजाना करते ही है, लेकिन क्या पता है कि मूली को औषध के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है अलग अलग रोगों में। गुल्म, गोला, खांसी, सांस की बीमारी, आंख के रोग, गले के रोग, सर्दी में, टीबी में, और जिनको वायु ऊपर गैस रिफ्लक्स होता है, वो सब बीमारी में अगर इस्तेमाल किया जाए औषध के रूप में, उसमें कुछ मिला के, तो वो सब रोग ठीक हो सकते हैं। मूली का भी दो प्रकार है, एक छोटी मूली और बड़ी मूली। छोटी मूली जो है वो पचने में हल्की है और कच्चे सलाद के रूप में आप औषध के रूप में यूज उसको कर सकते हैं। लेकिन जो बड़ी मूली है उसको कच्चे सलाद के रूप में यूज नहीं करना, उसको हमेशा फ्राई करके गाय के घी में या तेल के तेल में या कोई भी तेल में आप फ्राई करके इसका इस्तेमाल करें। बड़ी मूली जो अगर कच्ची खाते हो तो पचने में हैवी है और साथ में वो वायु कफ भी बढ़ाती है, गैस भी करती है, इसलिए औषध के रूप में इस्तेमाल करना है तो कच्ची मूली जो छोटी है उसका ही इस्तेमाल करना है, बड़ी वाली को हमेशा फ्राई करके करना है। गोले में कैसे इस्तेमाल किया जाए? गोला जो पेट में गैस हो जाता है उसको हम गोला कहते हैं, आयुर्वेद के हिसाब से गुल्म कहते हैं। तो कच्ची मूली को काट के उसके ऊपर नींबू और नमक लगा के आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपको पेट की गैस की समस्या में फायदा मिलेगा। फिर खांसी की समस्या हो, जिनको खांसी हो रही हो, तो कच्चे मूली के ऊपर काली मिर्च का पाउडर और सौंठ का पाउडर लगा के उसका सेवन करना है, उससे आपकी खांसी धीरे धीरे खांसी ठीक हो जाएगी। और जिनको अस्थमा की समस्या है और सांस की बीमारी है, तो कच्ची मूली के ऊपर सौंठ, काली मिर्च, पीपर, ये पाउडर तीनों, जिसको त्रिकटु नाम से कहा जाता है आयुर्वेद में, इसका पाउडर लगा के मूली का रोजाना सेवन करने से आपकी सांस की जो समस्या है अस्थमा की, उसमें आपको फायदा मिलेगा। जिनको टीबी की समस्या है या टीबी की दवाई चल रही है, तो आप वैसे ही जैसे मैंने बताया कि सांस की बीमारी के वाले त्रिकटु चूर्ण डाल के उसका सेवन रेगुलर सलाड के रूप में करेंगे तो आपको फटाफट टीबी में फायदा मिलेगा, जल्दी से उस बीमारी से मुक्त हो जाएंगे। फिर जिनका गला बैठ गया हो, आवाज बैठ गई हो या सिंगिंग फील्ड से, तो कच्ची मूली का डायरेक्ट सेवन करेंगे तो आपका गला ठीक हो जाएगा। गले में अगर स्वेलिंग है तो वो भी ठीक हो जाएगी। हमने कभी देखा है कि एकदम सर्दी बह रही है तो हमने सुना भी होगा कि कच्ची मूली या कच्ची प्याज खा लीजिए तो आपकी सर्दी ठीक हो जाएगी, क्योंकि उसके जो तीखे गुण है उससे आपकी सर्दी जो है बहना बंद हो जाएगी। तो कच्ची मूली तुरंत खा लीजिए, उसके ऊपर थोड़ी सी सौंठ लगा लीजिए और आप मूली का सेवन करेंगे, आपकी सर्दी नाक बहना जो है वो बंद हो जाएगा। इतने फायदे हैं औषध के रूप में। फिर जिनकी आंखों की समस्या, आंखों के नंबर बढ़ रहे हैं, तो मूली का रोजाना सेवन करने से कच्चे सलाद के रूप में आपका आंखों का तेज बढ़ेगा, आपका नंबर बढ़ना बंद हो जाएगा। मूली को औषध के रूप में अगर इस सीजन के बाद भी यूज करना है तो कैसे कर सकते हैं कि हम कच्ची, छोटी या बड़ी, दोनों को आप सुखा दे और सुखा के इसका पाउडर बना दे मिक्सी में। तो ये जो मूली का पाउडर है वो आप कभी भी इस्तेमाल कर सकते हो इस रोगों में। आयुर्वेद के हिसाब से अगर बड़ी मूली भी अगर सुखा दे तो उसके गुण भी छोटी मूली जैसे ही मिलने लगेंगे, लेकिन उसको जैसे मैंने बताया ऐसे इस्तेमाल करना है। आज हमने जो मूली के अलग अलग रोगों में उपयोग जो बताया, आपको अच्छा लगा हो तो हमारा वीडियो शेयर कीजिएगा और हमारी यूट्यूब पे जो चैनल है वही मीर खत्री को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नमस्कार।